हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज मैं खाने वाला हूँ चिकन फ्राई। बहुत ही स्पाइसी है, बहुत ही तीखा है। और खाना शुरू करने से पहले आप लोगों को बोलना चाहता हूँ, वीडियो को लास्ट तक देखिए, चैनल को लाइक कर दीजिए और लाइक एम रखता हो ओनली 50 लाइक्स। चलिए लाइक कंप्लीट कर दीजिएगा। चलिए खाना शुरू करते हैं अभी। Các con chơi. Các con chơi.